ओके, तो मुझे ये वीडियो एक्चुअली बनानी नहीं थी, ये मेरी लिस्ट में नहीं थी, बट सिंस अभी कंटेंट का अकाल चल रहा है, धुरंधर और टॉक्सिक को एक ही दिन आके एक दूसरे के कलेक्शन खाने हैं एंड एक्चुअली कोई ऐसा कंटेंट एग्जिस्ट करता नहीं है जिसके ऊपर अभी बात हो सकती है, तो इसी के बारे में बात कर लेते हैं। और वैसे भी चैनल पे धुरंधर और टॉक्सिक कुछ ज़्यादा ही हो गया है, थोड़ा चेंज भी हो जाएगा। अब मैं इसके ऊपर क्यों वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था, उसके मल्टीपल रीजन है, जिनमें से सबसे पहला तो पर्सनल चॉइस ही होगा। लोगों का उससे लेके क्या कहना है वो उनकी पर्सनल चॉइस है। एज अ फैन आपका नाराज होना बनता है जब कंटेंट अंडर डिलीवर होता है। अब उसी के बीच में अगर कूद के मैं तुम लोगों को ज्ञान दूं सिनेमा का एंड की कैसे क्रिटिसिज्म देना है, तो वो कहीं ना कहीं मैं चूतिया हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारे और तुम्हारे क्रिएटर के बीच में आ रहा हूँ और ओपिनियन के बीच में भी। इतना इंतजार करने के बाद भी अगर मीडियोक्रिटी पर सेटल होना पड़ रहा है तो गुस्सा तो जायज है। एंड सिंस इस पूरे एकाकी वाले सीन को लेकर मेरा जो ओपिनियन है थोड़ा सा अलग है, कितना सही है कितना गलत है वो मुझे नहीं पता, बट हाँ थोड़ा सा अलग है, जो मुझे नहीं पता कि तुम्हारे साथ कितना रेजोनेट करेगा या तुम्हें कितना वैलिड लगेगा, तो मैं रेफरेन कर रहा था अपने पर्सनल ओपिनियन टेबल पर रखने से। बट सिंस आशीष ने अभी फाइनल चैप्टर डाला है एंड उसे देखने के बाद मुझे पर्सनली फील होता है कि चीजें कहीं ना कहीं थोड़ी गलत वेज जा रही हैं ऑडियंस के द्वारा, एंड कहीं ना कहीं कंटेंट और पूरी सिचुएशन को ऑडियंस काफी हार्श वे में ट्रीट कर रही है। जैसा कंटेंट एकाकी एक्चुअली है, जिस कैटेगरी में वो फॉल करता है, एक्चुअली उसका नोशन और परसेप्शन उससे काफी ज्यादा अलग वे में लिया जा रहा है। मैं एग्री करता हूँ कंटेंट मिड है, आशीष की राइटिंग वीक है, इससे लाख गुना बेटर डिलीवरेंस के साथ इसे अप्रोच किया जा सकता था। ये डिसअपॉइंटमेंट की तरह फील तो होता है, ऑडियंस की फीलिंग बिल्कुल जायज है, बट स्टिल जो डाउनवर्ड क्रिटिसिज्म एक्चुअली इसे मिल रहा है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा गलत परसेप्शन पे बिल्ड है, ऐसा मुझे लगता है। एंड आओ इसी पर डिस्कशन करते हैं। देखो सबसे पहली बात तो जब एक यूट्यूबर एक स्टैंडर्ड बैंकेबल ऑडियंस बना लेता है तो उसका अगला सबसे बड़ा जो गोल होता है वो अपने कंटेंट को नेक्स्ट लेवल ले जाना होता है। कोई गाने बनाता है, कोई डिलीवरेंस बेस्ड ह्यूमर पे ग्रो करता है एंड कुछ अपनी ही बाउंड्रीज में बेटर टूल्स एंड स्केल स्ट्रक्चर में खेलते हैं, जैसे कि बीबी। एंड सिंस आशीष का कंटेंट ही परफॉर्मेटिव राइटिंग पे है, दिस वाज द बेस्ट चॉइस। स्केल बढ़ाकर अपने ह्यूमर और कोर डिलीवरेंस को स्ट्रॉन्ग रखते हुए ऑडियंस को कुछ नया डिलीवर करना। अब वो बैकफायर कर गया है, वैसे क्लिक नहीं हुआ, राइटिंग वैसी नहीं हो पाई, ये सर्टेन ऑब्वियस फ्लॉज है जो एग्जिस्ट करते हैं और इन पे क्रिटिसिज्म एक्चुअली वैलिड है, और ये आशीष की भी कहीं ना कहीं काफी बड़ी गलती है, अब चाहे जिस भी स्टेप पर हुई उससे। पर इस सब के ऊपर भी ना एक सर्टेन लेयर ऑफ परसेप्शन है जो आई थिंक ऑडियंस काफी गलत वे में ले रही है। इस पूरे कंटेंट का जो कैटेगराइजेशन है ना कि इसे कहाँ डालना है, वो एक्चुअली ऑडियंस की तरफ से एक मिस जजमेंट है। एकाकी कोई फुल फ्लेजेड वेब सीरीज या मूवी नहीं है जिसमें हैवी फाइनेंशियल बैकिंग हो, जिसे देखने के लिए तुम्हें कोई सब्सक्रिप्शन लेना पड़े या कोई एक सर्टेन अमाउंट पे करना पड़े। इट्स अ मिनी सीरीज जो यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है। इट्स मोर लाइक अ पैशन प्रोजेक्ट जिसे आशीष ने बनाया ही इसीलिए क्योंकि उसे वो बनाना था, कोई प्रॉफिटेरिंग या कोई वैसी चीज इन्वॉल्व नहीं थी। आई डोंट थिंक उसका वैसा इंटेंट था उससे कुछ कमाने का, वो उसके लिए पैशन प्रोजेक्ट की तरह था। ऑब्वियसली बात है बंदा कुछ ना कुछ तो कमा ही रहा होगा एडसेंस से, स्पॉन्सर्स से, अगर कोई इन्वॉल्व है, बट उससे भी उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट नहीं निकलने वाली। एंड ऐसा भी नहीं है कि बंदे ने उसे थिएटर में रिलीज किया हो एंड मिनिमम 250-400 तुम्हें देने ही पड़े उसे देखने के लिए। यूट्यूब पे अपलोड किया बंदे ने यार। प्लस आशीष को सर्टिफाइड डायरेक्टर या राइटर नहीं है। आई नो बंदा पास्ट में अच्छा ऑब्जर्वेशनल ह्यूमर लिखता आया है, बट चीज वही है, वो ऑलमोस्ट 0 बजट स्किट्स थे, उसका मेन काम उसमें एज अ राइटर था। पर यहाँ पर उसकी ड्यूटी राइटिंग तक लिमिटेड नहीं है, बंदा A to Z हर चीज पर काम कर रहा है, प्रोडक्शन उसका, राइटिंग उसकी, हर चीज पर उसका ध्यान डाइल्यूट हो रहा है। ऑब्वियसली उतने शेयर फोकस के साथ राइटिंग और डिलीवरेंस नहीं आ पाएगी। एंड सबसे बड़ी चीज, उसके खुद के लिए ये सब नया है, उसने पहले नहीं किया है, और एंड बंदा कोई प्रॉपर्ली ट्रेन भी नहीं है ये सब करने में। द थिंग इज ना कि क्रिटिसिज्म एज अ एक्टर होना चाहिए कि एज अ क्रिएटर बंदा फेल हुआ है अपने कंटेंट में, बट ये जो क्रिटिसिज्म आ रहा है ना, ये एज अ फिल्म मेकर आ रहा है कि एक डायरेक्टर ने खराब पिक्चर बना दी हो। यूट्यूब मिनी सीरीज वाले कंटेंट को एक्चुअली मूवी वाला क्रिटिसिज्म झेलना पड़ रहा है भाई। एंड टू बी ऑनेस्ट आजकल के सर्टेन मूवी डायरेक्टर्स ऐसी क्वालिटी डिलीवर नहीं कर पाते हैं इतने एफर्ट्स डालने के बाद, जैसी इस बंदे ने दे दी है आखिरी एपिसोड में। VFX, CG, रोप वर्क एक्चुअली जेन्युइन लगता है, एफर्ट्स तो दिखते हैं, अंडर डिलीवरेंस है, मैं डिनाई नहीं करता। आशीष ने एक्चुअली मिड काम के साथ डिसअपॉइंट तो किया है, खासकर वो रेजिंग द बार वाली स्टेटमेंट के साथ, पर उस डिसअपॉइंटमेंट के पीछे भी बंदे का एक एक्चुअल ऑनेस्ट एफर्ट था। मैं क्लियर बोलता हूँ, कॉल आउट करो मिड कंटेंट के लिए, उसकी खराब राइटिंग के लिए करो, बट स्टिल एफर्ट्स का कंसिडरेशन भी रखो। उस इंसान को उसके एफर्ट्स के लिए अप्रिशिएट करो यार, कि फर्स्ट टाइम होने के बाद भी उसने एक्चुअली डिलीवर किया है अपने हिसाब से अपना बेस्ट। मे बी राइटिंग में वो टॉप नहीं करता, बट प्रोडक्शन में इट्स एक्चुअली गुड। देखो द मेन पॉइंट इज ना कि जो क्रिटिसिज्म है ना वो कंस्ट्रक्टिव होना चाहिए। उसकी बैड राइटिंग को बुलाओ,
बट एटलीस्ट उसके एफर्ट्स की इज्जत रखो। बंदे को ये मत लगने दो कि यार इससे तो अच्छा मैं बनाता ही नहीं। द फैक्ट ना कि बंदा एक्चुअली ये चीज बना पाया बजट में, अपने आप में एक अचीवमेंट है। आई हैव सीन सर्टेन रिव्यूअर्स जो इतने मेन स्ट्रीम नहीं है एंड दे आर जजिंग द होल थिंग एज इफ ये कोई हाई बजट मूवी हो जो एक एक्सपीरियंस डायरेक्टर ने प्रॉमिस की हो। यार ऐसे एक्सपेक्टेशन के साथ अब अगर कंटेंट देखोगे वैसा तो डिसअपॉइंट तो हो गई। दे आर सो प्रोन टू क्रिटिसिज्म कि किसी के एफर्ट्स एंड ऑनेस्ट वर्क कंसिडरेशन में उनके लिए आते ही नहीं है। राइटिंग मिड है, अंडर डिलीवर है, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो। बट ये तो देखो डिलीवरेंस भी तो एक ऐसे इंसान की तरफ से आ रही है जो सब कुछ खुद करके सीख रहा है। फिल्म स्कूल नहीं गया बंदा, हमारी तरह मूवी देख के उसने अपना पैशन डेवलप किया है। कम से कम वो अपने पैशन की तरफ पहला एक्शनेबल स्टेप तो ले रहा है, हम तो वो भी नहीं ले पा रहे। मेन पॉइंट इज ना कि कंसिडरेट क्रिटिसिज्म नाम की एक चीज होती है जो यहाँ पर एग्जैक्टली वैलिड है, बट आई गेस हर कोई इस चीज को समझना नहीं चाहता। एंड जस्ट लाइक पीजे सेड, मुझे वो लोग कतई पसंद नहीं है जो एक पैसे का भी कंसिडरेशन नहीं रखते हैं किसी के लिए या उसके कंटेंट के लिए। ओके गाइस, दैट वाज माय टेक जो मुझे लगता है कि वैलिड है एकाकी को लेकर। बाकी तुम मुझे जरूर बताना कि तुम इसके बारे में क्या सोचते हो। एंड हाँ, इस बार जरूर बताना कमेंट्स में, मुझे रियली जानना है, क्योंकि मुझे पता है कि हो सकता है कि मैं इसे जिस तरीके से देख रहा हूँ काफी सॉफ्ट हो, या फिर हो सकता है कि कहीं ना कहीं मैं एक सॉफ्ट कॉर्नर से सोच रहा हूँ। अगर ऐसा है तो प्लीज मुझे कमेंट्स में करेक्ट करना। प्लीज अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दे के जाना, क्योंकि मुझे भी इस चीज के बारे में थोड़ा एक अलग एंगल से सोचना है। पसंद आया तो लाइक करना एंड या आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय।